खुशामदीद। हमारा दिल जो मुसलसल धड़कता रहता है, क्या वो हमसे कुछ कहने की कोशिश कर रहा है? जी हाँ, इसकी अपनी खुफिया जुबान है और आज हम उसी जुबान के राजों से पर्दा उठाने वाले हैं। देखें, दिल की एक तो वो जानी पहचानी धक धक है जिसे हम सब जानते हैं, लेकिन कभी कभी इसके अलावा भी कुछ आवाज़ें आती हैं जिन्हें मरमर कहते हैं। और ये आवाज़ें दरअसल दिल की सेहत के बारे में पूरी की पूरी कहानी सुना सकती हैं। अच्छा, इसे समझने का एक आसान तरीका है। जरा सोचें कि एक पाइप में से पानी बिल्कुल सुकून से बह रहा है। अब अगर उसी पाइप को बीच में से थोड़ा तंग कर दिया जाए या कोई रुकावट आ जाए तो पानी के बहाव में एक शोर पैदा होगा, है ना? बस यही जो गैर हमवार बहाव है, यही वो आवाज़ है जिसे डॉक्टर दिल में मरमर के तौर पर सुनते हैं। तो जब एक डॉक्टर को ये आवाज़ सुनाई देती है तो वो इस मुआमे को कैसे हल करता है? सबसे पहला और सबसे अहम सवाल जो वो पूछते हैं वो ये है, ये आवाज़ दिल के पूरे चक्कर में आखिर आ कब रही है? देखिए, दिल का ये जो पूरा साइकिल है ना, इसके दो बड़े हिस्से हैं। एक है सिस्टली, यानी जब दिल सुकड़ कर खून को बाहर पंप करता है, और दूसरा है डायस्टली, जब दिल आराम करता है और दोबारा खून से भरता है। तो ये पता लगाना कि मरमर इनमें से किस मरहले में है, तशखीस की तरफ पहला बड़ा कदम होता है। चलें अब ज़रा इसमें गहराई में उतरते हैं। फ़र्ज़ करें कि मरमर सिस्टली के दौरान, यानी जब दिल खून पंप कर रहा है, उस वक्त सुनाई दे रही है। तो फिर इसकी चंद मखसूस किस्में हो सकती हैं। ये टेबल कुछ आम सिस्टोलिक मर्मर्स दिखा रहा है। मिसाल के तौर पर एवोटिक स्टेनोसिस का मतलब है कि दिल का एक अहम वॉल्व तंग हो गया है, जिसकी वजह से खून को बाहर निकलने में मुश्किल हो रही है। दूसरी तरफ माइट्रल रिगर्जिटेशन का मतलब ये है कि वॉल्व ठीक से बंद नहीं हो रहा और खून वापस लीक कर रहा है। और बात सिर्फ वक्त की नहीं है, ये भी बहुत अहम है कि आवाज़ कैसी है। जैसा कि यहाँ लिखा है, कुछ आवाज़ें तेज़ और फूंक जैसी होती हैं, जबकि कुछ बहुत सख्त या खुरदरी महसूस होती हैं। ये आवाज़ का फ़र्क ही असल वजह तक पहुँचने में एक और बड़ा इशारा देता है। अच्छा, तो हमने दिल के पंपिंग वाले मरहले की बात कर ली। अब जरा साइकिल के दूसरे हिस्से की तरफ चलते हैं। क्या होगा अगर मरमर उस वक्त सुनाई दे जब दिल आराम कर रहा हो और खून से भर रहा हो? डायस्टोलिक मर्मर्स, यानी जो दिल के आराम के मरहले में होती हैं, वो निस्बतन कम आम है, लेकिन इनकी अहमियत बिल्कुल भी कम नहीं। इनकी भी अपनी खास आवाज़ें होती हैं, जैसे फूंक जैसी या फिर गड़गड़ाहट जैसी, और यही तफसीलात डॉक्टरों को सही तशखीस तक ले जाती हैं। ये जो अल्फाज है ना, गुड़गुड़ाहट की ऐसी आवाज़, ये सिर्फ कहने की बात नहीं है। माइट्रल स्टेनोसिस जैसी हालतों के लिए ये खास तफसील डॉक्टरों को अपने जहन में एक वाज़े ऑडियो तस्वीर बनाने में मदद देती है कि असल मसला कहाँ और कैसा है। तो पहला सुराग था वक्त, लेकिन इसके बाद भी कहानी खत्म नहीं होती। डॉक्टर मरमर की सही जगह का पता लगाने के लिए कुछ और भी बहुत दिलचस्प और सादा तकनीक इस्तेमाल करते हैं। ये बात सुनने में शायद नाकाबिले यकीन लगे, लेकिन सिर्फ मरीज को गहरा सांस अंदर लेने या बाहर निकालने का कहकर मरमर की आवाज़ में ड्रामाई तब्दीली लाई जा सकती है। और इसी तब्दीली से ये पता चलता है कि मसला दिल के दाईं तरफ है या बाईं तरफ। और यहीं पर एक बहुत ज़बरदस्त उसूल काम आता है, जिसे रायल कहते हैं। ये दाएं और बाएं तरफ की मरमर्स में फ़र्क करने का एक बहुत ही आसान लेकिन इंतहाई ताकतवर तरीका है। सीधा सा उसूल है, दाएं तरफ की आवाज़ें सांस अंदर लेने पर तेज होती हैं और बाएं तरफ की सांस बाहर निकालने पर। इसकी वजह भी बहुत सादा है। जब हम सांस अंदर खींचते हैं तो दिल के दाएं हिस्से में खून का बहाव बढ़ जाता है। इस इजाफी खून की वजह से दाएं तरफ की कोई भी मरमर, जैसे ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन, और ज़्यादा वाज़े और ऊंची सुनाई देने लगती है। इससे फौरन तस्दीक हो जाती है कि मसला दाएं तरफ है। लेकिन हाँ, कुछ मरमर्स ऐसी भी हैं जो इन उसूलों में पूरी तरह फिट नहीं होती। जैसे ये एक मुनफरिद मशीन जैसी आवाज़ है जो ना सिर्फ सिस्टली बल्कि डायस्टोली में भी मुसलसल चलती रहती है। ये एक खास पैदाइशी हालत की क्लासिक निशानी है। तो आइए अब इन तमाम टुकड़ों को जोड़कर देखते हैं और इस शानदार फ्रेमवर्क का खुलासा करते हैं जिसे डॉक्टर दिल की मरमर के इस मामले को हल करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो ये 3 बुनियादी कदम हैं। पहले वक्त का तयन, आवाज़ कब आ रही है, फिर आवाज़ की नौइयत, वो कैसी सुनाई दे रही है, और आखिर में सांस का टेस्ट, सांस लेने से इस पर क्या असर पड़ता है। इन तीनों सवालों के जवाबात मिलकर एक उलझी हुई आवाज़ को एक वाज़ेह तशख़ीसी सुराख में बदल देते हैं। आज के इस हाईटेक दौर में जहां हमारे पास जदीद तरीन मशीनें और इमेजिंग टेक्नोलॉजी है, ये पूरा अमल हमें एक अहम बात याद दिलाता है कि आज भी अपने हाथों और कानों से जिस्म की आवाज़ों को सुनने का कदीम फ़न मेडिकल तशख़ीस का एक बुनियादी और इंतहाई ताकतवर सतून है।
और ये कि हमारे जिस्म की हर छोटी से छोटी आवाज़ भी अपनी सेहत की एक बहुत बड़ी कहानी सुना सकती है।